हमारे पास पुरानी ज़िद्दी मूजी पेचीदा बार बार होने वाली अंग्रेज़ी और आम दूसरी अद्विया से ना ठीक होने वाली और मुज़म्मल किस्म की खांसी का कामयाब और मुकम्मल इलाज मौजूद है। मुकम्मल कोर्स की सूरत में मर्ज़ जड़ से ख़त्म हो जाता है और दोबारा मर्ज़ लाहक नहीं होता और होम्योपैथ मेडिसिन के लॉन्ग टाइम और लाइफ टाइम अच्छे असरात की वजह से इस मर्ज़ से ज़िंदगी भर के लिए हमारे पास पुराने ज़िद्दी मूजी पेचीदा बार बार होने वाले अंग्रेज़ी और आम दूसरी अद्विया से ना ठीक होने वाले और जुमला काबिल ऑपरेशन अमराज का कामयाब और मुकम्मल इलाज मौजूद है। मुकम्मल कोर्स की सूरत में मर्ज़ का जड़ से खात्मा हो जाता है, दोबारा मर्ज़ लाहक नहीं होता और होम्यो मेडिसिन के लॉन्ग टाइम और लाइफ टाइम अच्छे असरात की वजह से इन अमराज से ज़िंदगी भर के लिए छुटकारा मिल जाता है।